निशान जाए एक बार यहाँ आ जाए एक बार मजा आ जाएगा। भैया मैं नहीं जा रहा चलो फॉरवर्ड। ओके स्टॉप। चलिए सब लोग 3 टाइम बोलेंगे, गंगे मैया की डबल ट्रबल। कितने किलोमीटर का है? नॉर्मल रैपिड है पर थोड़ा सा टेक्निकल है। चलिए फॉरवर्ड। स्टॉप। पैरों को अच्छे से फंसा के रखना, ठीक है सब लोग। चलिए फॉरवर्ड फॉरवर्ड, कम ऑन एक साथ। मार रहा हूं बस। चलो चलाओ एक साथ। Okay, stop and relax. Stop. चलिए मैं 3 टाइम बोलूंगा गंगे मैया की, सब लोग लाउडली बोलेंगे जय गंगे मैया की गुड। पैरों को अच्छे से लॉक कर लो। हाँ जब भी मैं स्टॉप बोलूंगा रस्सी जरूर पकड़ना। जब भी मैं स्टॉप बोलूंगा हाँ ऊपर से हाथ को ऊपर से ले आओ पैडल के ऐसा। Bro. Come on, forward. Stop. चलिए फॉरवर्ड। ओके स्टॉप एंड रिलैक्स। अभी अपने पैरों को फ्री कर लो सब लोग। जाओ भाई लोग जाओ, जिसको भी जाना है कूदो फांदो। जाओ भाई जाओ, कूदो फांदो। जाओ जाओ भाई लोग सब जाओ। और किसी को नहीं आना। ये भाई और तेज चल रही है, खत्म हो जाएगा सेक्शन। इससे ज्यादा फ्लैट नहीं होगा, पानी बढ़ा हुआ है।
छोटा सा है वो, ये सबसे लंबा सेक्शन है पानी में जाने का, उसके बाद खत्म हो जाएगा। फॉरवर्ड कम ऑन, एक साथ। स्टॉप। चलिए सब लोग 3 टाइम जय बोलेंगे गगे भैया की। चलो फॉरवर्ड। फॉरवर्ड चलाओ एक साथ। चला एक साथ। स्टॉप स्टॉप स्टॉप। चलो फॉरवर्ड। ओके स्टॉप स्टॉप। खींच के चलाओ, खींच के। ओके स्टॉप।
चले सब लोग 3 टाइम जय बोलेंगे लाउडली। गंगे मैया की चलो फॉरवर्ड खींच के। चलो चलो फास्ट कमान तेज। चलो चलो भाई लोग खींच के खींच के। रिलैक्स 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 भाई। जैकेट पकड़ ले जैकेट। ऑल बैक ऑल बैक ऑल बैक। बोल ले राहुल जैकेट पकड़ो जैकेट जैकेट। चले भाई पकड़ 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 भाई। रिलैक्स रिलैक्स और बंद कर। छोड़ दे भाई रस्सी छोड़ रस्सी छोड़ दे ब्रो। सीधा घूम जाओ। रस्सी छोड़ दे। मेरा हाथ मत खींच भाई मेरा हाथ मत खींच। रस्सी छोड़ दे मेरा हाथ मत खींच। रिलैक्स पैडल पकड़ लो बस। रिलैक्स चलिए सब लोग अपनी अपनी जगह पे बैठ जाओ। भाई थोड़ा बाहर होके बैठो दोनों लोग बस। चलो फॉरवर्ड और लेट जल्दी। स्टॉप। चलो सब लोग 3 टाइम जय बोलेंगे। गंगे मैया की गुड। गेट डाउन में सब लोग अंदर जरूर आना ठीक है। कुछ नहीं होगा ब्रो। चलो फॉरवर्ड। मैं बोलूंगा तो इधर आ जाइए बाई चांस जरूरत पड़ी तो ठीक है। कमान फॉरवर्ड फास्ट। रच के चला भाई लोग। कमान कमान फास्ट। भाई थोड़ा बाहर होके बैठो दोनों लोग बस। चलो फॉरवर्ड और लेट जल्दी। स्टॉप। चलो सब लोग 3 टाइम जय बोलेंगे। गंगे मैया की गुड। गेट डाउन में सब लोग अंदर जरूर आना ठीक है। कुछ नहीं होगा ब्रो। चलो फॉरवर्ड। मैं बोलूंगा तो इधर आ जाइए बाई चांस जरूरत पड़ी तो ठीक है। कमान फॉरवर्ड फास्ट। रच के चला भाई लोग। कमान कमान फास्ट। धक्का दो भाई। रस्सी पकड़ के रखना कोई भी रस्सी नहीं छोड़ेगा ठीक है।